हेलो दोस्तों, मेरा नाम है पृथ्वी। आप देख रहे हैं टेक टॉपिक और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ अपना खुद का ड्रीम पीसी बिल्ड जो मैं काफ़ी समय से बनाने की सोच रहा था और अभी मेरे पास उसके सारे कंपोनेंट्स है वो आ चुके हैं और मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो सारी चीज़ें जो मैंने परचेज की अपने खुद के पीसी बिल्ड के लिए। सो विदाउट वेस्टिंग मोर टाइम, लेट्स रोल इनटू गाइस। Perfect. Perfect. और दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये जो पीसी बिल्ड है वो इंटेल बेस्ड पीसी बिल्ड है। अगर आप AMD के फ़ैन हैं तो शायद आपको ये वीडियो नहीं देखनी चाहिए, लेकिन अगर आप इंटेल फैन बॉय हैं और आप एक इंटेल की पीसी बिल्ड देखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ कि मैंने कौन कौन से कॉम्पोनेंट्स इस बिल्ड के लिए यूज़ किए हैं, कैसे उन्हें असेंबल किया, और लास्ट में आपके साथ शेयर करूँगा कि हमारा जो पीसी है वो तैयार होके कैसा लग रहा है। तो आप ये वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मैं इस तरह की और वीडियोस आपके लिए फ्यूचर में बनाता रहूं। सो या लेट्स स्टार्ट बिल्डिंग आवर पीसी। दोस्तों, सबसे पहले शुरुआत करते हैं कैबिनेट से। जो मैंने कैबिनेट इस बिल्ड के लिए वो परचेज किया है वो है NGXT का H500 मिड टावर कैबिनेट जो कि ATX मदर को सपोर्ट करता है। और ये जो कैबिनेट है वो मैंने रेड एंड ब्लैक कलर में परचेज़ किया है। ज़्यादातर ब्लैक है और रेड सिर्फ एक्स्ट्रा टोन के लिए है। और ये जो कैबिनेट है इसको मैंने सिलेक्ट करने का जो रीज़न है वो ये है कि ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल एंड क्लीन लुक आपके पीसी को प्रोवाइड करता है। बहुत ही बॉक्सी सा डिज़ाइन है इसका और बॉक्सी डिज़ाइन मुझे काफ़ी अच्छे लगते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मैट फिनिश है वो इसको एक लग्जरी फील देती है। और ओवरऑल जो एयर फ्लो है इस कैबिनेट का वो भी काफ़ी अच्छा है और काफ़ी सेटल कैबिनेट है। और केबल मैनेजमेंट के मामले में भी ये जो कैबिनेट आपको बहुत सारे ऑप्शंस प्रोवाइड करता है। तो दैट्स द रीज़न कि मैंने ये जो NGXT का H500 कैबिनेट है वो परचेज़ किया है अपनी बिल्ड के लिए। और इसके साथ साथ आप इसमें जो है रेडिएटर भी लगा सकते हैं। तो अगर आप डुअल फैन वाला रेडिएटर लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको फ्रंट में डुअल फैन रेडिएटर की सपोर्ट भी मिल जाएगी। तो हमारा जो कैबिनेट है इस बिल्ड के लिए वो है NGXT का H500। और अगर मैं यहाँ पे मदरबोर्ड की बात करूँ तो मदरबोर्ड हमने परचेज़ किया है गीगाबाइट का ऑरस सीरीज़ का Z390 ऑरस प्रो वाईफाई। ये जो मदरबोर्ड है आपको 21,000 रुपीज़ के आसपास मिल जाएगा। इसमें आपको सारे के सारे RGB के ऑप्शन मिल जाएंगे, आपको 2 M.2 के स्लॉट मिल जाएंगे, आपको 4 रैम स्लॉट्स मिल जाएंगे। ओवरऑल जो भी आप चाहते हैं एक मॉडर्न गेमिंग मदरबोर्ड में वो सारी चीज़ें आपको इस मदरबोर्ड में मिल जाएंगी। और अब हम बात कर लेते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ की जो कि है पावर सप्लाई। पावर सप्लाई आपके पीसी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है गाइस। और यहाँ पे मैंने पावर सप्लाई के लिए एक फुली मॉड्यूलर पावर सप्लाई बाय की है जो कि है गीगाबाइट की तरफ से। ये 750 वाट की पावर सप्लाई है जो कि है 80+ गोल्ड सर्टिफाइड। तो आपको जो है इफ़िशियंसी है वो काफ़ी बेहतरीन मिलेगी इसमें। और इसका जो फ़ैन है गाइस, अभी मैं इस पावर सप्लाई को यूज़ कर रहा हूँ। जो मैंने पहले पावर सप्लाई यूज़ किए हैं उनमें जो फ़ैन होता है वो काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ क्रिएट करता है, लेकिन गीगाबाइट का ये जो पावर सप्लाई यूनिट है 750 वाट की, उसमें जो फ़ैन लगा है वो बहुत ही ज़्यादा साइलेंट है। आपको रियरली नॉइज़ सुनाई देगी कि फ़ैन चल भी रहा है या नहीं। तो मैं इस पावर सप्लाई से बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ। और ये फुली मॉड्यूलर पावर सप्लाई है तो आप अपने हिसाब से वायर्स जो हैं वो अटैच करके लगा सकते हैं। आपको कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आपको एक्स्ट्रा वायर्स रखनी ही पड़ेंगी। तो ये मैंने इस पीसी बिल्ड के लिए जो मैंने अपनी जो पावर सप्लाई है उसका नाम है गीगाबाइट G750H मॉड्यूलर पावर सप्लाई। दोस्तों, अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कुछ मेमोरी एंड स्टोरेज डिवाइसेस की। स्टोरेज के लिए मैंने परचेज़ की है सैमसंग की Evo 750 प्लस
500 GB SSD जो कि नैनो टेक्नोलॉजी के साथ बनी है और ये फास्टेस्ट SSD है जो आप इस समय मार्केट में बाय कर सकते हैं। बेहतरीन रीड एंड राइट स्पीड के साथ आता है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ रैम की, तो रैम मैंने बाय की है G-Skill की F3200 जो कि 3200 मेगाहर्ट्ज़ की स्पीड पे रन करती हैं और ये 8GB सपोर्ट के साथ आती है। तो आपको बेहतरीन 8GB सपोर्ट इन रैम्स में मिलेगी। अभी मैंने 16GB ऐड की है, लेकिन 16GB मैं लेटर ऑन इस बिल्ड में ऐड कर दूंगा। तो अब हम बात कर लेते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ की, जो कि है कूलर। क्योंकि जो मैंने प्रोसेसर परचेज़ किया उसके साथ कोई भी कूलर नहीं आता है, तो मैंने लिक्विड कूलिंग के साथ जाने की सोची। और लिक्विड कूलिंग के मामले में जो मुझे सेक्सीएस्ट लिक्विड कूलर मिल रहा था इस समय मार्केट में, वो है NGXT का किरण X62। ये जो है 280 mm लिक्विड कूलर के साथ आता है। डुअल फैन रेडिएटर आपको इसके साथ मिलता है और ये काफ़ी एक स्टाइलिश एंड मॉडर्न लुकिंग जो है वो लिक्विड कूलर है और आपके पीसी को काफ़ी स्टाइलिश लुक देता है। खास करके जो NGXT का ग्लोइंग लोगो और ये सर्कल में घूमती हुई LED लाइट, ये आपको पीसी को एक बेहतरीन लुक देते हैं। दैट्स वाई आई गो विद NGXT किरण X62 लिक्विड कूलर फॉर दिस बिल्ड। और दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट की, जो कि आपका प्रोसेसर। और यहाँ पे मैंने जैसे कि आपको इस वीडियो की शुरुआत में बताया था, ये इंटेल बेस्ड बिल्ड है, तो मैंने चूज़ किया है इंटेल का लेटेस्ट एंड ग्रेटेस्ट Core i9-9900K, जो कि है एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। 8 कोर इसमें है और 16 थ्रेड्स आपको मिलेंगे। अगर आप इसे ओवरक्लॉक करना चाहते हैं तो आप सिंगल कोर को 5 गीगाहर्ट्ज़ तक ले सकते हैं और मल्टी कोर को आप 4.7 गीगाहर्ट्ज़ तक लेके जा सकते हैं। तो ये वन ऑफ दी बेस्ट इस समय जो आप प्रोसेसर बाय कर सकते हैं वो है। और अगर मैं बात करूं ग्राफिक्स कार्ड की, तो ग्राफिक्स कार्ड के मामले में मैं गया हूं RTX 2070 सुपर के साथ, क्योंकि 2080 और 2070 सुपर और 2080 सुपर में कुछ खास डिफरेंस नहीं है। अगर आप वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट परचेज करना चाहते हैं तो 2070 सुपर इज़ द बेस्ट ऑप्शन राइट नाउ एंड द RTX लाइनअप। सो मैंने परचेज किया है गैलेक्स का RTX 2070 सुपर ग्राफिक्स कार्ड फॉर दिस बिल्ड। तो ये हो गए सारे के सारे कंपोनेंट्स का है जो हमने इस पीसी बिल्ड के लिए परचेज़ किए हैं। तो अभी मैं आपको टाइम लैप्स में इस पूरे पीसी की बिल्ड दिखाने वाला हूँ कि कैसे मैंने इस पीसी को कंप्लीट असेंबल किया और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कंप्लीट जो मेरा जब पीसी रेडी हो जाएगा वो कैसा दिखता है। सो या लेट्स गो फॉर द टाइम लैप्स।
दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरा पीसी जो है वो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये पीसी अच्छा लगा तो डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि हम इस पीसी का जो नेम है वो क्या रखें। तो अगर आपके पास कोई भी अच्छा सा नाम है पीसी रिलेटेड तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। और बहुत ही जल्द मैं अपना ड्रीम ओवरऑल टूर जो सेटअप टूर है वो लेके आने वाला हूं, तो आप उस वीडियो के लिए स्टे ट्यून रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन जो है वो जल्द से जल्द मिल जाए। सो दैट्स इट फॉर दिस वीडियो गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड नाउ आई विल टॉक टू यू गाइस इन द नेक्स्ट वन। बाय।